फाइनली घर का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। टेरिस का सीलिंग बनने वाला है, देख सकते हो। पूरा बम्बू लगा हुआ है, नीचे से पूरा स्लैब पड़ने वाला है। जो है टेरिस का स्ट्रक्चर तैयार हो रहा है। आपको ऊपर से दिखाता हूँ। स्ट्रक्चर तैयार हो रहा है भाई, पूरा सीलिंग का। पूरा इसमें देख सकते हो, पूरा खाना ही खाना बना हुआ है। रूम ही रूम दिख रहा है इसमें। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 रूम है और बीच में गली है। ये भी पूरा बना हुआ है। इस पे एक तरफ से मतलब रूम ही रूम बनेगा। 4 रूम इधर बनेगा, 4 रूम इधर बनेगा, 8 रूम, बीच में रास्ता। सामने का व्यू देखो, कुछ ऐसा है, देख सकते हो। इसमें कांच लगा हुआ है। ये पार्ले की गाड़ी आई है।